बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नईम क्लिनिक की जानब से हकीम शाहिद इकबाल आपकी खिदमत में हाज़िर है एक बहुत ही ज़बरदस्त से घरेलू नुस्खे के साथ। नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो में आपको ये दो चीज़ें नज़र आ रही हैं। ये है शहद और ये है सुहागा। अच्छे तरीके से देख लें, सुहागा बिरिया करके रखा हुआ है। सुहागा को कैसे बिरिया करना वो भी मैं आपको बताता हूँ, और ये महंगी चीज़ नहीं है सुहागा। सबसे पहले आप व्यूअर से एक रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने अभी तक हमारा फेसबुक पेज लाइक नहीं किया वो हमारे पेज को लाइक कर लें, और नाज़रीन हमारे नईम क्लिनिक यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली अच्छी अच्छी मालूमात, वीडियोज़, नुस्खा जात आसानी के साथ मिलते रहें। नाज़रीन, सुहागा, बिरियाँ और शहद के इस्तेमाल से खांसी, नज़ला ज़ुकाम यानी कि जो मौसमी खांसी बन जाती है, रेशा हो जाती है, बलगम होती है, ख़ासकर बच्चों को। अब तो मौसम ठंडा है, यानी कि कह सकते हैं कि बड़ों को भी ये मसला काफ़ी हो गया खांसी का। अगर आप मार्केट जाते हैं तो कह सकते हैं, यानी कि अंग्रेज़ी अद्वियात भी लेते हैं तो वो काफ़ी महंगी होती हैं, तो उनके फ़ायदे भी खास नहीं मिल रहे। ये बहुत अच्छा टोटका है, इसको लाजमी इस्तेमाल करें। सुहागा आपने किसी भी देसी दवाखाने से ले लेना जी, आसानी के साथ मिल जाएगा, और महंगी आइटम भी नहीं है, यानी कि 5 रुपये का ले लें काफ़ी सारा आ जाएगा। सुहागा खामा हालत में आपको मिलेगा, यानी कि डली की शक्ल में होगा। उसको आपने नाज़रीन जो लोहे का तवा होता है उस पर अच्छे तरीके से रख दें, बारीक करके थोड़ा सा, और नीचे आग जला दें। सुहागा पानी बन जाएगा। पानी बनने के बाद खुश्क हो जाएगा। खुश्क जब हो जाए तो आपने उसको बारीक पीस लेना है। इस तरीके का सुहागा तैयार हो जाएगा। इसको कैसे इस्तेमाल करना है वो भी आप नोट कर लें नाज़रीन। रात को सोने से कह सकते हैं कि पहले और खाने के 1.5 घंटा बाद रात को आपने 2 चुटकी यानी कि सुहागा बिरिया किया हुआ लेना है, और छोटे बच्चे हैं तो उनको आपने आधी चमची शहद लेनी है, उसमें अच्छे तरीके से मिक्स कर दें। 2 चुटकी सुहागा बिरिया मिक्स करके बच्चे को चटा दें। और अगर बड़े मरीज़ हैं तो वो 1 चम्मच शहद की लें और 2 चुटकी उसमें सुहागा डालें बारीक किया हुआ। उसको अच्छे तरीके से मिक्स करके रात को सोने से पहले अच्छे तरीके से खा लें, यानी कि थोड़ा थोड़ा करके इसको खा लें, जैसे कहते हैं, यानी कि चाट लें। ऐसे आपने खाना है और ऐसे ही सो जाए इंशाल्लाह। मैं कहता हूँ एक तो नींद सुकून के साथ आएगी, खांसी भी नहीं होगी। अगर छाती का मसला, रेशा का बलगम का मसला, वो भी इंशाल्लाह कवर हो जाएगा। और बच्चे हों या बूढ़े हों या बड़े हों या जवान हों, इंशाल्लाह ये खाएंगे तो मैं कहता हूँ पुरसकून नींद भी सोएंगे और खांसी वगैरह भी नहीं होगी इंशाल्लाह। इसको चंद दिन इस्तेमाल कीजिएगा नाज़रीन, बहुत ज़बरदस्त और आजमूदा टोटका है। इसको इस्तेमाल कीजिएगा, फ़ायदा उठाइएगा। शुक्रिया। तो नाज़रीन वीडियो को लाइक करके लाजमी शेयर कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम।